जोशांदा कफ सिरप एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है जो विशेष रूप से खांसी, जुकाम और बलगम के लिए उपयोग किया जाता है। यह सिरप विभिन्न आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से तैयार किया जाता है जो श्वसन तंत्र को स्वस्थ रखने में मदद करती हैं और खांसी को कम करती हैं। जोशांदा कफ सिरप का उपयोग आमतौर पर कफ, बलगम, गले में खराश और सर्दी जुकाम से राहत पाने के लिए किया जाता है। जोशांदा कफ सिरप एक प्रभावी और प्राकृतिक इलाज है जो कफ और खांसी के लक्षणों को जल्दी और सुरक्षित तरीके से कम करता है।